कैसे इस लड़के ने टायर से दुनिया का सबसे मजबूत जूता बना दिया। दरअसल दोस्तों, कल इसकी गर्लफ्रेंड का बर्थडे होता है, लेकिन इसके पास पहनने के लिए कोई अच्छा जूता ही नहीं होता है और इसके पास इतने पैसे नहीं थे कि ये दुकान से एक जूते खरीद सके। लेकिन तभी इसको घर में एक पुराना टायर नजर आता है, जिससे इसके दिमाग में एक आइडिया आता है। और क्योंकि ये लड़का बहुत बड़ा कलाकार होता है, इसलिए ये बिना कुछ सोचे समझे उस टायर को ही काट कर जूते बनाने लगता है। और पूरे 2 घंटे मेहनत करने के बाद लास्ट में ये लड़का इतना शानदार जूता बना देता है, जिसे देखकर तो आप भी हैरान रह जाओगे। लेकिन यार, वो देखने से पहले आप दूध और शराब में क्या पीना पसंद करोगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, और ये काम वही करेगा जो दूध को पसंद करेगा। कोई शराबी बेवड़ा नहीं। बेवड़े लोग कृपया वीडियो से दूरी बनाए रखें, तो देख सकते हो ये कितना ज्यादा शानदार और मजबूत जूता बना दिया।